हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो गाइस आज हम लेके आए हैं डाइकास्ट मॉडल स्विफ्ट कार का। ये हमारा डाइकास्ट मॉडल है। सेंटी टॉयज की तरफ से हमें ये प्रोडक्ट देखने को मिलता है। इधर हमें बैजिंग मिलती है अ क्वालिटी प्रोडक्ट बाय सेंटी टॉयज। सेंटी टॉयज की वेबसाइट हमें इधर देखने को मिलती है। बात करें इसके बैकवर्ड एरिया की, तो ये 4 कलर्स में हमें ये डाइकास्ट मॉडल देखने को मिलता है। ये कुछ इस मॉडल के फीचर्स वगैरह हैं, जैसा कि फ्रंट डोर्स ओपनेबल है, इसके बॉडी ग्राफिक्स इसके काफी एक्सीलेंट है, ड्यूरेबल क्वालिटी है, रियलिस्टिक एलॉय व्हील्स का डिजाइन है इसका। और इधर हमें मैन्युफैक्चर की कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाती है। इधर मेड इन इंडिया का हमें बैजिंग मिल जाती है, ये प्रोडक्ट मेड इन इंडिया है। और इधर कुछ रियलिस्टिक पिक्चर्स दिखाई गई है, जिसमें हमें इस व्हीकल की फीचर्स के बारे में बताया गया है। ये कुछ इस तरीके की पैकिंग है। ये हमारा एक स्केल मॉडल है। अब हम इसको ओपन करते हैं। ये देख सकते हैं, ये हमारा कुछ मॉडल है ऐसा। इसका पेंट देख सकते हैं, ब्लू पेंट इसका काफी ग्लोसी और शाइनी पेंट के साथ हमें ये कार देखने को मिलती है। और बात करें इसके माइनर माइनर डिजाइन की, वो काफी रियलिस्टिक डिजाइन इसके ऊपर है। अगर हम बात करें इसके फ्रंट की, तो हमें सेम कार की तरह हेडलाइट देखने को मिलती है, फ्रंट बम्पर देखने को मिलता है, और फ्रंट में दोनों प्रोजेक्टर भी हमें इसमें देखने को मिलते हैं। बात करें इसकी साइड प्रोफाइल की, तो इसकी जो विंडोज है वो ओपनेबल है, हम इनको ओपन भी कर सकते हैं। और विंडोज पे हमें डिजाइन के साथ एक ड्रिफ्ट की बैजिंग मिलती है हमें। और व्हील्स देख सकते हैं, इसके अंदर रियलिस्टिक एलॉय व्हील्स हैं बिल्कुल। बात करें इसकी बैक की, तो बैक में हमें बॉस की नंबर प्लेट देखने को मिल जाती है। पीछे हमें ड्रिफ्ट की बैजिंग देखने को मिल जाती है, बैक लाइट्स देखने को मिल जाती है, और बैक पे हमें विंडो भी देखने को मिल जाती है। ये इसके कुछ एग्जॉस्ट वगैरह दिए गए हैं इधर। ये कुछ ओवरऑल व्यू है कार का। और इसके ऊपर हमें ये एंटीना भी दिया गया है, जो कि पूरा रबड़ का प्रोडक्ट है। और इसके टायर्स भी रबड़ के हैं। ये कुछ ऐसा हमें प्रोडक्ट देखने को मिलता है। और इसके गेट्स दोनों ओपन होते हैं। ये ऐसा कुछ प्रोडक्ट है। इसका जो पेंट है वो इसको एक अलग ही लुक में बदल देता है, क्योंकि इसके जो पेंट की ब्लू पेंट की शाइन काफी अलग ही आ रही है। और इसका जो ब्लैक ब्लैक पार्ट है वो इस पेंट के साथ काफी मैच हो रहा है। इससे इसकी लुक और भी ज्यादा बेहतर बन जा रही है।